रात के 2 बजे थे। मोर ट्रांसपोर्ट का एक ट्रक हिसार से पानीपत की ओर बढ़ रहा था। ट्रक ड्राइवर अर्जुन के पास एक खास डिलीवरी थी, टाइम सेंसिटिव, जरूरी और बहुत पर्सनल। राकेश, भाई, इस पैकेट में क्या है? बड़ा संभाल के ले जा रहे हो आज। अर्जुन, ये डिलीवरी आम नहीं है, किसी की जिंदगी इससे जुड़ी है। ट्रक एकदम से बंद हो गया। हाईवे पर सन्नाटा और मोबाइल नेटवर्क भी गायब। अर्जुन उतरकर देखता है, इंजन सही है, लेकिन कुछ अजीब है। उसे महसूस होता है कोई है, लेकिन नजर कोई नहीं आता। पैकेट की सुरक्षा अब और जरूरी हो गई थी। एक दिन पहले ऑफिस में अर्जुन को एक कॉल आता है। एक बुजुर्ग महिला की आवाज, बेटा, ये दवा और कुछ डॉक्यूमेंट्स समय पर पहुंचाना है, मेरे बेटे की जान उसी पर है। अर्जुन ने बिना किसी फीस लिए दिल से वो डिलीवरी ली। राकेश, जीपीएस तो गड़बड़ कर रहा है भाई, ये रोड तो बंद था। रास्ता अनजान और मन में डर। अर्जुन को यकीन था वो वक्त पर पहुंचेगा, लेकिन रास्ता अब किसी रहस्य से कम नहीं था। अर्जुन मदद मांगने गया, लेकिन वहां जो हुआ वो हैरान कर देने वाला था। इनसाइड द हाउस एक महिला मिलती है जो वही होती है जिसने फोन किया था, लेकिन वो कहती है, मैंने किसी को कॉल नहीं की। रहस्य गहराता गया। अर्जुन ने देखा, पैकेट पर लिखा पता अब बदल चुका था। वहीं पास की गली में एक छोटा बच्चा तड़प रहा था। डॉक्टर ने कहा, अगर दवा समय पर ना मिली होती तो देर हो जाती। शायद वो कॉल एक माँ की दुआ थी या किस्मत की कोई साजिश। लेकिन जो भी था, अर्जुन की इंसानियत ने किसी की जान बचाई। मोहित, तूने सिर्फ एक डिलीवरी नहीं की अर्जुन, तूने मोर ट्रांसपोर्ट का नाम और ऊंचा कर दिया। कभी कभी ट्रक सिर्फ सामान नहीं ले जाते, कभी कभी वो उम्मीद, जिंदगी और विश्वास भी लेकर चलते हैं। मोर ट्रांसपोर्ट सिर्फ ट्रांसपोर्ट नहीं, भरोसे की डिलीवरी। हर दिन हर सफर एक नई डिलीवरी। मोर ट्रांसपोर्ट, जहां ट्रक सिर्फ सामान नहीं, भरोसा लेकर चलते हैं। छोटे से छोटे पैकेट से लेकर बड़ी बड़ी डील तक हमें भरोसे के लिए चुना जाता है। मोर ट्रांसपोर्ट, भरोसे की डिलीवरी। स्टे कनेक्टेड विद अस। हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर जाएं, फॉलो, लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करें। व्हाट्सएप चैनल https://whatsapp.com/channel/0029 VC1 JC 7 J6 G5 EGDGW 117. Facebook group https://www.facebook.com/groups/2008014132993888. Facebook page https://www.facebook.com/share/15DKGRX9FQ/. Instagram https://www.instagram.com/more.transport. YouTube channel https://youtube.com/@mortransport. C=3ZBGC309 and Gelsio. Telegram channel https://t.me/moreselfcardriverental. WhatsApp group https://chat.whatsapp.com/i4WK7SAS8B0MVQ2Z4XYG2. Google Map address https://g.co/kgs/417UVAW. Website https://www.moretransport.in. Contact US +918881304138. मोर ट्रांसपोर्ट, हर सफर में आपका साथी।